शरीर में कांस पहनाई जाती है तो मेरा आका ने फरमाया ये तो इल्म मेरा नाइब है और जो इल्म हासिल करता है रसूल फरमाती वो मेरा मेहमान है के जो सुभान अल्लाह मेरे आका ने शाह फरमाया जब कौन बने कि हम जब रास्ते पे चलते हैं तो मुस्तफा फरमाते हैं कि मेरा फरिश्ता अल्लाह का अल्लाह फरमाता है कि मेरा फरिश्ता अपना पैरों के नीचे रख देते हैं न जाने उस तो परिवार के पैरों में कांटा न चुपक जाएगा जो दे दो नरमाती नरमाती जल पाल जरत सृष्टि भविया मिकारा कवी रोपन जा बासे पाल भविया मिकारा कवी सपन जा बासेताली से पे नरबी सम <laughs> भ तातया महाब اے خدا ماگے نرماتي ر سبحان (السلام عليكم ورحمة الله وبركاته)